छींक रोकने से क्या होता है? जब हम छींक को रोकने का प्रयास करते हैं तो हमारे नेज़ल पैसेजेस के अंदर काफ़ी प्रेशर बढ़ जाता है। हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं, आँखों की ब्लड वेसल्स, हमारे नाक की ब्लड वेसल्स, हमारे कानों की या हमारे जो नेक की ब्लड वेसल्स है उसमें काफ़ी प्रेशर बढ़ जाता है और यहाँ तक कि उनके रप्चर का होने का खतरा भी बन जाता है, उनके फटने का खतरा भी बन जाता है। हमारे कान के जो पर्दे हैं वो भी फट सकते हैं, हमारे गले की कोई नस फट सकती है, ख़ास तौर पर जो लोग जिनकी ब्लड वेसल्स कमज़ोर हैं, जो बड़ी उम्र के लोग हैं, उनमें यह खतरा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसे कुछ केस भी रिपोर्ट हुए हैं कि छींक को रोकने के कारण उनकी ब्लड वेसल रप्चर हो गई और उनको इमरजेंसी में रिपोर्ट करना पड़ा। इसलिए दोस्तों हमें कभी भी अपनी छींक को रोकने का प्रयास नहीं करना चाहिए। कभी-कभार ये हमारे लिए जानलेवा तक साबित हो सकता है।